गुड इवनिंग गाइस। वाओ, ये देखो ट्रेन। ओ धक्का हो जाएगा। नो नो। वाओ, ये देखो ये जा रहा है। और इधर देखो। ओहो, कैप्टन अमेरिकन। और ये देखो स्पाइडरमैन, ये भी स्पाइडरमैन। और ये देखो सारा स्पाइडरमैन इधर देख सकते हो। ओहो, ये देखो जैसी भी। ओहो, वाओ, हैंड। ओके, तो चलो इससे खुदाई करते हैं यहाँ पर। ओहो, पिंक कलर में क्या मिल रहा है? हाँ, वाओ, हेलीकॉप्टर। ओके, तो इसको हम वहां पर रखेंगे। और नेक्स्ट यहाँ हम देखेंगे। ओ जेसीबी को उठाते हैं। ओ हो, वाओ, ये देखो। ओके, इसको वहां पर रखते हैं और हम यहाँ पर खुदाई करते हैं। वाओ, ये देखो चाका घूम रहा है। और ये देखो और एक चाका। ओके ओके, यहाँ। तो चलो इसको पूरा यहाँ से उठाते हैं। ओ वाओ, ओहो, ये देखो येलो कलर में इतना बढ़िया डंपर ट्रक। ओके, इसको वहां पर रखते हैं और यहाँ से कुछ उठाते हैं। ओहो, ये देखो। ओ ढोरीमो। नो नो नो। वाह, तो इस ओ पक्षी। ओके, इसको भी हम। ओहो, ये तो डांस कर रहा है। इसको वहां पर रखते हैं और बूम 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 बूम। ओ हो। ओह नो नो नो, ट्रेन जा रहा है। तो इसको हम वहां पर रखेंगे और इसको भी वहां पर रखेंगे। ये देखो भीम। और भीम के पास इसको भी रखते हैं, पक्षी को। ओह ओहो, जेसीबी को। ओह, ये तो जेसीबी नहीं है। तो चलो यहाँ पर खुदाई करते हैं। वाह, इतना बड़ा ट्रक। ओके, तो इसको हम वहां पर रखेंगे। ओह, ओके ओके, तो यहाँ पर हम स्पाइडरमैन को घुसा देंगे। ये देखो। ओह, येलो कलर। और उसके बाद ग्रीन कलर का स्पाइडरमैन को भी यहाँ पर रखेंगे। उसके बाद ओह, ब्लू कलर को भी वहां पर रखेंगे। ओके, और उसके बाद ये देखो पिंक कलर को भी वहां पर रखेंगे। और इसको हम वहां छोड़ देंगे। ओह, थोड़ा मिट्टी देना पड़ेगा इसके अंदर। मिट्टी यहाँ से दे देते हैं। ओह ओके, तो इसको हम वहां पर ऐसे लगा देंगे। ये देखो। वाह, कैसा लग रहा है? ओह नो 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 नो, ट्रेन आ रहा है। अरे धक्का हो गया। ओके, कोई बात नहीं। गाइस, आप लोग इस चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो। और ये देखो टाइगर। और यहाँ पर देखते हैं। वाह, इतना बड़ा डंपर ट्रक। नो नो, ये डंपर ट्रक नहीं है, ये ऐसे ट्रक है, कंटेनर ट्रक। ये देखो, इसका अंदर हम क्या डालेंगे? इस टाइगर को डालेंगे। और उसके बाद यहाँ देखते हैं। ओहो, बाती। ओ नो नो नो, ये तो नहीं घुसेगा, इसको ऊपर रख देते हैं। वाह, ओके, और एलिफेंट को भी हम अंदर डाल देंगे। और यहाँ देखते हैं क्या है। ओहो, और एक पक्षी। इसको भी डालेंगे। ओह नो नो नो, ये भी नहीं जाएगा, इसको हम ऊपर रखना पड़ेगा। ये देखो। और ये देखो, इसको भी हम अंदर डालेंगे। और यहाँ पर देखेंगे कुछ है क्या। ओह, खिलौना। इतना बढ़िया। ओहो, वाह। ओहो, तो इसको हम वहां पर रखेंगे। और नेक्स्ट इसको भी हम अंदर डाल देंगे। और आगे लगाएंगे और यहाँ पर देखेंगे क्या है। वो हाँ, तो इसको वहां रखेंगे। और ये देखो, दरवाजा बंद करते हैं और हम आगे चलेंगे। गाइस, आप लोग इस चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो। और ये देखो, ये क्या है? ओह, काऊ। वेरी नाइस, तो इसको वहां रखते। ओके ओके, और उसके बाद ये देखो, डायनासोर हो सकता है। ओहो, ओके, तो इसको भी हम वहां पर रखें। वाह। ओहो, ओह, एलिफेंट। ओके, तो इसको वहां पर रखते हैं। वाह, नो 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 नो। और इधर देखो, डोरीमोन। ओके, ढोल बजा रहा है, इसको भी वहां रखते हैं। ये देखो, ढोल बजा रहा है। और उसके बाद ये देखो, और एक एलिफेंट। ओह, ओके ओके, तो इसको भी इधर कर देते हैं। और आप लोग इस चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को जल्दी लाइक कर दो। ठीक है, सब्सक्राइब जरूर करना यार। और चलो, आज के इस वीडियो में इतना। तब तक के लिए आपने ख्याल रखना। बाय।